साथ छोड़ देने वाला दोस्त। फेयर वेदर फ्रेंड, फेयर वेदर फ्रेंड का मतलब होता है मुश्किल में साथ छोड़ देने वाला दोस्त। फाइव नंबर में है फेदर इन वंस कैप। फेदर FEATHER, फेदर इन वंस कैप। फेदर इन वंस कैप का मतलब होता है कोई उपलब्धि। कोई उपलब्धि। और सिक्स का होता है, सिक्स में है फ्यू एंड फार बिटवीन। फ्यू एंड फार बिटवीन। फ्यू एंड फार बिटवीन का मतलब होता है कभी कभार। कभी कभार। फ्यू एंड फार बिटवीन का मतलब होता है कभी कभार। फ्यू एंड फार बिटवीन का मतलब होता है कभी कभार। अगला 7 नंबर में है फिश इन ट्रबल वाटर्स। फिश इन ट्रबल्ड वाटर्स, WATERS। फिश इन ट्रबल्ड वाटर्स का मतलब होता है संकट की स्थिति में अपने लाभ के बारे में सोचना। संकट की स्थिति में अपने लाभ के बारे में सोचना। संकट की स्थिति में अपने लाभ के बारे में सोचना, इसको कहते हैं फिश इन ट्रबल्ड वाटर्स। फिश इन ट्रबल्ड वाटर्स। फिश इन ट्रबल्ड वाटर्स, संकट की स्थिति में अपने लाभ के बारे में सोचना। फिश आउट ऑफ वाटर। फिश आउट ऑफ वाटर। फिश आउट ऑफ वाटर का मतलब होता है अनकंफर्टेबल। अनकंफर्टेबल। फिश आउट ऑफ वाटर का मतलब होता है अनकंफर्टेबल। अनकंफर्टेबल। फ्लॉगिंग ए डेड हॉर्स। फ्लॉगिंग ये डेड हॉर्स। फ्लॉगिंग ए डेड हॉर्स का मतलब होता है व्यर्थ का प्रयास करना। व्यर्थ का प्रयास करना। व्यर्थ का प्रयास करना। फिर से एक बार रिवीजन कर लेते हैं। फेस द म्यूजिक का मतलब होता है परिणाम भुगतना। फेस द म्यूजिक। फेस द म्यूजिक का मतलब परिणाम भुगतना। फेयर द स्क्वायर का मतलब ईमानदार। फेयर क्रैक ऑफ द विव मतलब समान अवसर। फेयर क्रैक, फेयर का मतलब फेयर क्रैक ऑफ द विव का मतलब होता है समान अवसर। फेयर वेदर फ्रेंड। फेयर वेदर फ्रेंड का मतलब मुश्किल में साथ छोड़ देने वाला दोस्त को कहते हैं फेयर वेदर फ्रेंड। फीदर इन वंस कैप। फीदर इन वंस कैप का मतलब होता है कोई उपलब्धि। फीव एंड फार बिटवीन। फीव एंड फार बिटवीन का मतलब होता है कभी कभार। फिश इन ट्रबल्ड वाटर्स का मतलब संकट की स्थिति में अपने लाभ के बारे में सोचना। फिश आउट ऑफ वाटर मतलब अनकंफर्टेबल। फ्लॉगिंग ए डेड हॉर्स। फ्लॉगिंग ए डेड हॉर्स। डेड हॉर्स मतलब मरा हुआ, तो मेरा क्या है व्यर्थ का प्रयास करना। व्यर्थ का प्रयास करना। फ्लॉगिंग ए डेड हॉर्स का मतलब होता है व्यर्थ का प्रयास करना। फिर अगला देखते हैं फ्लाई ऑफ द हैंडल। फ्लाई ऑफ द हैंडल। फ्लाई ऑफ द हैंडल। फ्लाई ऑफ द हैंडल का मतलब बहुत अधिक नाराज हो जाना। बहुत अधिक नाराज हो जाना। बहुत अधिक नाराज हो जाना। हाँ, फ्लाई ऑफ द हैंडल का मतलब होता है बहुत अधिक नाराज हो जाना। 11th में है फूल्स पैराडाइज। फूल्स पैराडाइज। फूल्स पैराडाइज का मतलब होता है पूर्णतः गलत सोच।
पूर्णतः गलत सोच, पूर्णतः गलत सोच। फूल्स पैराडाइज का मतलब होता है पूर्णतः गलत सोच। 12 में है फोरगोन कॉन्क्लूजन, FOREGONE, फोरगोन कॉन्क्लूजन, CONCLUSION, फोरगोन कॉन्क्लूजन का मतलब होता है स्पष्ट निष्कर्ष, स्पष्ट निष्कर्ष। फोरगोन कॉन्क्लूजन का मतलब होता है स्पष्ट निष्कर्ष। 12 फ्रेजेज हैं, तो 12 फ्रेजेज को अच्छा से याद कर लेते हैं, उसके बाद फिर से आगे बढ़ेंगे। अब याद करते हैं, देखिए फेस द म्यूजिक। फेस द म्यूजिक का मतलब होता है परिणाम भुगतना। फेस द म्यूजिक, फेस द म्यूजिक का मतलब क्या होता है? परिणाम भुगतना। फेस द म्यूजिक, फेस द म्यूजिक, परिणाम भुगतना। फेयर द स्क्वायर, फेयर द स्क्वायर का मतलब ईमानदार। फेयर, फेयर आदमी फेयरली है, फेयरली कहने का मतलब ईमानदार। फेयर द स्क्वायर मतलब ईमानदार। फेयर क्रैक ऑफ द विप, फेयर क्रैक ऑफ द विप का मतलब होता है समान अवसर। सभी लोगों को एक समान अवसर होना चाहिए, मतलब कोई भी चीज़ है समान अवसर। फेयर विदर फ्रेंड का मतलब होता है मुश्किल में साथ छोड़ देने वाला दोस्त। मुश्किल में साथ छोड़ देने वाला दोस्त, जब मुश्किल का समय आता है तो दोस्त साथ नहीं देने लगता, छोड़ देता है, वो हो गया मुश्किल में साथ छोड़ देने वाला दोस्त। फीदर इन वंस कैप, फीदर इन वंस कैप का मतलब होता है कोई उपलब्धि। फी एंड फार बिटवीन का मतलब कभी कभार। फिश इन ट्रबल्ड वाटर्स का मतलब संकट की स्थिति में अपने लाभ के बारे में सोचना। फिश इन ट्रबल्ड वाटर्स का मतलब संकट की स्थिति में अपने लाभ के बारे में सोचना। फी एंड फार बिटवीन कहने का मतलब है कभी कभार। फी एंड फार बिटवीन का मतलब कभी कभार। फीदर इन वंस कैप का मतलब कोई उपलब्धि। फेयर वेदर फ्रेंड का मतलब मुश्किल में साथ छोड़ देने वाला दोस्त। फेयर क्रैक ऑफ द विप, समान अवसर। फेयर क्रैक ऑफ द विप मतलब समान अवसर। फेयर द स्क्वायर मतलब ईमानदार। फेस द म्यूजिक मतलब परिणाम भुगतना। फेस द म्यूजिक कहने का मतलब परिणाम भुगतना। फेस द म्यूजिक, परिणाम भुगतना। फेस द म्यूजिक मतलब परिणाम भुगतना। फेस द म्यूजिक मतलब परिणाम भुगतना। फेयर द स्क्वायर का मतलब ईमानदार। फेयर द स्क्वायर मतलब ईमानदार। फेयर क्रैक ऑफ द विप मतलब समान अवसर। फेयर क्रैक ऑफ द विप समान अवसर। फेयर क्रैक ऑफ द विप मतलब समान अवसर। फेयर क्रैक ऑफ द विप समान अवसर। फेयर क्रैक ऑफ द विप समान अवसर। फेयर वेदर फ्रेंड मतलब मुश्किल में साथ छोड़ देने वाला दोस्त। फेयर वेदर फ्रेंड, फेयर वेदर फ्रेंड मुश्किल में साथ छोड़ देने वाला दोस्त। फेयर वेदर फ्रेंड मुश्किल में साथ छोड़ देने वाला दोस्त। फेदर इन वंस कैप, फेदर इन वंस कैप का मतलब कोई उपलब्धि। वंस कैप कहने का मतलब एक कैप पहन लेना का मतलब फेदर इन वंस कैप टोपी मतलब कोई उपलब्धि। फी एंड फार बिटवीन, फी एंड फार बिटवीन कहने का मतलब कभी कभार। फी एंड फार मतलब कभी कभार। फिश इन ट्रबल्ड वाटर्स मतलब मछली जो है ट्रबल्ड वाटर्स में है तो आने की संकट की स्थिति में अपने लाभ के बारे में सोचना। फिश इन ट्रबल्ड वाटर्स का मतलब होता है संकट की स्थिति में अपने लाभ के बारे में सोचना। फिश आउट ऑफ वाटर मतलब अनकंफर्टेबल, अनकंफर्टेबल। फिश फिश आउट ऑफ वाटर का मतलब होता है अनकंफर्टेबल, इसका ऑप्शन में ही अनकंफर्टेबल लिखा हुआ रहता है। फ्लॉगिंग ए डेड हॉर्स का मतलब व्यर्थ का प्रयास करना। फ्लाई ऑफ द हैंडल बहुत अधिक नाराज हो जाना। फ्लाई ऑफ द हैंडल बहुत अधिक नाराज हो जाना। फ्लाई ऑफ द हैंडल बहुत अधिक नाराज हो जाना। फुल्स पैराडाइज पूर्णतः गलत सोच। फुल्स पैराडाइज का मतलब होता है पूर्णतः गलत सोच। फॉरगोन कॉन्क्लूजन का मतलब स्पष्ट निष्कर्ष। फॉरगोन कॉन्क्लूजन मतलब स्पष्ट निष्कर्ष। फॉरगोन कॉन्क्लूजन स्पष्ट निष्कर्ष। फॉरगोन कॉन्क्लूजन का मतलब होता है स्पष्ट निष्कर्ष। फॉरगोन कॉन्क्लूजन का मतलब स्पष्ट निष्कर्ष। फॉरगोन कॉन्क्लूजन का मतलब स्पष्ट निष्कर्ष। फॉरगोन कॉन्क्लूजन का मतलब स्पष्ट निष्कर्ष। फेस द म्यूजिक का मतलब परिणाम भुगतना। फेस द म्यूजिक परिणाम भुगतना। फेयर द स्क्वायर ईमानदार। फेयर द स्क्वायर का मतलब ईमानदार। फेयर क्रैक ऑफ द विप समान अवसर। फेयर वेदर फ्रेंड का मतलब मुश्किल में साथ छोड़ देने वाला दोस्त।
फेयर वेदर फ्रेंड का मतलब मुश्किल में साथ छोड़ देने वाला दोस्त। फीदर इन वंस कैप मतलब कोई उपलब्धि। फीव एंड फार बिटवीन का मतलब कभी कभार। फिश इन ट्रबल्ड वाटर्स संकट की स्थिति में अपने लाभ के बारे में सोचना। फिश आउट ऑफ वाटर का मतलब अनकंफर्टेबल। फ्लॉगिंग ए डेड हॉर्स का मतलब व्यर्थ का प्रयास करना। फ्लाई ऑफ द हैंडल मतलब बहुत अधिक नाराज हो जाना। फूल्स पैराडाइज मतलब पूर्णतः गलत सोच। फॉरगॉन कॉन्क्लूजन का मतलब स्पष्ट निष्कर्ष। आज इतना ही, फिर अगले पार्ट में मिलेंगे।